अरे रुकिए ज़रा, नमस्कार। अगर आप सर्दी खांसी से परेशान हैं, जो कि मैं भी हूँ, तो ये होम रेमेडी ज़रूर ट्राई करिएगा। इससे आपको इंस्टेंट राहत मिलेगी। इसमें गुड़ की गुणवत्ता है, जिसे आयुर्वेदा में एज अ वार्मिंग फूड माना जाता है। ऑल्सो ये हमारी इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है। और अदरक, जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, जो सर्दियों में कफ और कोल्ड से राहत देता है। तो इसे बनाने के लिए हम घी लेंगे और उसमें अदरक डाल के उसे अच्छे से भून लेंगे। फिर इसमें हम इलायची, लौंग और थोड़ा काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। फिर इसमें गुड़ डाल के उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे, जब तक वो पिघल ना जाए। बस फिर इस कटोरी में निकालिए और हल्का गर्म रहते ही इसे खा लीजिए। इतना भी गर्म मत खाइएगा कि मुंह जल जाए। इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।